पिछले कई दशकों से किसान दुनिया भर में वाटर सॉल्युबल फर्टिलाइजर्स का उपयोग करके उत्पादन ले रहे हैं, पैदावार ले रहे हैं। हरित क्रांति के द्वारा जो उत्पादन आज तक लिया गया है वो सिर्फ उत्पादन पे ही ध्यान दिया गया है, गुणवत्ता पे कभी नहीं। पिछले दशकों में किसानों ने वाटर सॉल्युबल फर्टिलाइजर्स का अत्यधिक उपयोग करके आज मिट्टी में बड़ा असंतुलन पैदा हुआ है। साथ साथ इंडस्ट्रियलाइजेशन के कारण भी पिछले 3 दशकों में हवा में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा 50% से ज़्यादा आज बढ़ चुकी है। इन सारी चीज़ों का प्रभाव और साथ साथ में जो रासायनिक प्रथाएं जो चल रही है कृषि क्षेत्र में, उसका सीधा प्रभाव हमारी फसलों पर गिरता है, हमारे भोजन पर गिरता है। आज बताया जा रहा है कि इंग्लैंड में 1940 से लेकर 2020 तक हर फसल में, चाहे वो फल हो, वनस्पति हो, धान, गेहूं, इन सारे फसलों में आयरन, कॉपर, मैग्नीशियम, ये जो पोषक तत्व हैं, उनकी मात्रा 50% से ज़्यादा गिर चुकी है। ये सिर्फ इंग्लैंड की बात ही नहीं बल्कि हिंदुस्तान में भी यही स्थिति है। ये विश्व भर में एक बड़ी महामारी है। ये जो सूक्ष्म पोषक तत्व, उनका प्रभाव हमारी जिंदगी से जुड़ा हुआ है। इसका परिणाम हमारे सामने ही खड़ा है। आज डॉक्टर्स बता रहे हैं कि लंबे समय तक इन पोषक तत्वों की कमियों के कारण अनेक प्रकार की बीमारियां जैसे डिप्रेशन है, हाइपरटेंशन है, डायबिटीज़ है, यहाँ तक कि कैंसर भी है। इन सारी बीमारियों का सामना आज हर परिवार को करना पड़ रहा है। तो ये जायज़ है कि आज जो हमारा भोजन है वो हमारे लिए पोषक नहीं रहा और इसकी भारी कीमत आज हम चुका रहे हैं। आप ये जानते भी होंगे कि आज हमारे देश में 50% से ज़्यादा 5 साल की उम्र के कम बच्चे जो है, उनकी शरीर में आयरन, जिंक और प्रोटीन की मात्रा कम होने के कारण उनका शारीरिक और मानसिक विकास ठीक से नहीं हो पाता। कोविड में आप जानते होंगे कि कई डॉक्टर्स ने जिंक की गोलियां दी थी। जिंक वो पोषक तत्व है जो रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाता है। तो ये जायज़ है कि इन सारे पोषक तत्व की कमियां बढ़ते जा रही है। देश तब विकसित होगा जब हर नागरिक सशक्त होगा और उसकी रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती रहेगी। आप सभी से यही निवेदन रहेगा कि इन खादों का उपयोग कीजिए जिसके द्वारा मिट्टी में सुधार होगा, पैदावार बढ़ेगी, गुणवत्ता युक्त पैदावार बढ़ेगी और हर नागरिक को इसका फायदा मिलेगा। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार। जय हिंद।